अगर अचानक तुम्हें सन की आवाज सुनाई देने लगे तो तुम उसे सहन नहीं कर पाओगे। सन के अंदर हर सेकंड भयंकर एक्सप्लोजन्स होते रहते हैं। ये एक्सप्लोजन्स इतने पावरफुल होते हैं कि उनकी एनर्जी पूरी धरती को डिस्ट्रॉय कर सकती है। अगर ये साउंड स्पेस में ट्रैवल कर पाती तो उसकी आवाज इतनी तेज होती कि इंसान उसे सहन ही नहीं कर पाता। लेकिन स्पेस में हवा नहीं होती, इसलिए साउंड ट्रैवल नहीं कर सकती। यानी यूनिवर्स में हर पल कुछ ऐसा हो रहा है जिसे हम देख तो सकते हैं लेकिन कभी सुन नहीं सकते।